घर के आंगन में मैं झाड़ू मार रही थी, तभी सालू ने नाक सिकोड़ी। अरे ये क्या हालत बना ली है तूने, झाड़ू मार रही है। मैंने झाड़ू एक तरफ रखी और बोली, अरे सालू चुप हो जा। सालू हंस पड़ी। तू और मुझे मारेगी? अरे तू तो खुद गरीब है, निकल यहाँ से अभी। मैंने मन ही मन ठान लिया, ठीक है आज तुझे अमीर बनकर दिखाती हूँ, अब देखो मेरा कमाल। मैंने झट से कार्टन उठाया और बोली, अब ऐसा कुछ बनाऊंगी कि तू देखती ही रह जाएगी। दोस्तों आज मेरे घर पार्टी है। हाँ हाँ वही पार्टी जहाँ सब लोग आएंगे, गाने बजेंगे, मस्ती होगी और वही अमीर जादी भी आएगी जो मुझे गरीब समझती थी। दोस्त सोच रहे होंगे ये कर क्या रही है, तो सुनो। सबसे पहले मैंने बनाया डुप्लीकेट लैपटॉप, कार्टन लिया, उस पर पेंट चढ़ाया, पेपर से स्क्रीन बनाई और लो जी लैपटॉप तैयार। गाने इसी से बजेंगे समझे। फिर बनाया डिजर्ट, थोड़ा सजाया, थोड़ा रंग डाला और ऐसा लग रहा था जैसे 5 स्टार होटल से आया हो। अब बारी थी टेबल की, थोड़ा कलर, थोड़ी मेहनत, फिर भागकर अंदर गई और पानी डाल दिया, बस पूरी पार्टी सेट। दोस्तों आज मैंने दिखा दिया कि अमीर होना पैसों से नहीं, दिमाग और टैलेंट से होता है। अब देखना आज सालू भी हैरान होगी और बोलेगी, अरे ये तो सच में हीरो बन गई। अब बारी है मेरी तैयारी की, तो दोस्तों ये दोस्तों जल्दी से इस बटन को दबा दो, आपको रिचार्ज फ्री मिलेगा, जल्दी करो दबा दो। देखो मैं तैयार हो गई हूँ। वाओ दोस्तों देखो जरा मेरा ड्रेस कितना भारी और शानदार लग रहा है। बताओ दोस्तों कैसी लग रही हूँ मैं, जल्दी से लाइक ठोक दो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। वाओ दोस्तों आज तो मैं सच में गजब ढा रही हूँ। बताओ दोस्तों क्या अब मैं अमीर लग रही हूँ या नहीं। मीनू तू तो सच में बहुत बड़ी अमीर बन गई, मुझे माफ कर दे मीनू। दोस्तों मैं फिर से जीत गई, लाइक करो।